हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आज मैं फिर से बैकनेक डिजाइनों का एक और न्यू कलेक्शन लेकर आई हूँ। इस वीडियो में आपको हर बार की तरह इस बार भी ब्लाउज के बैक साइड में न्यू स्टाइलिश डिजाइनों को देख सकते हैं। ये डिजाइन आजकल काफ़ी ट्रेंड में चल रही है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। इस वीडियो में एक से बढ़कर एक सुंदर सुंदर डिजाइनों को देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इन वीडियो से आइडियाज लेकर के आप अपने लिए कुछ इस तरह की खास डिजाइनों को ऐड कर सकती हैं या फिर अपने टेलर से ऐड करवा सकते हैं। इसको मैचिंग साड़ी के साथ पहनकर आप बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल नजर आएंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा सुंदर सुंदर अट्रैक्टिव डिजाइनों को आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादातर आपको लेटेस्ट एंड ट्रेंडिंग डिज़ाइंस देखने को मिलती रहेंगी। थैंक यू।